बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको नोज़ इन्फेक्शन के लिए स्पेशल रेमेडी बता रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं या आपको फ्लू है और आई रोज़ आपको फ्लू हो जाता है तो उसके लिए ये रेमेडी बहुत ही सूटेबल रेमेडी है। फ्रेंड्स, बाज़ औक़ात हमें ज़ुकाम की वजह से छींकें आ रही होती हैं और बाज़ औक़ात हमें वैसे ही छींकें आ रही होती हैं और बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं। उसकी वजह ये होती है कि हमारे नोज़ में इन्फेक्शन होता है, कोई ना कोई छोटा सा ज़ख्म हो जाता है जिसकी वजह से जो हमें छींकू का इन्फेक्शन है वो बार बार से होता है। तो उसके लिए बहुत ही ईजी रेमेडी है। फ्रेंड्स, मुझे चाहिए हर्बल बाम। फ्रेंड्स, मेरे पास टच में की नेचुरल हर्बल बाम है, मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। हम इसको एज इट इज़ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें ज़ुकाम है और हमारा नाक बंद है तो हम थोड़ा सा बाम लेकर अपने नोस्ट्रिल्स में इसको लगा दे तो हमें छींकें आना भी हमारी ख़त्म हो जाती हैं और हमारा जो बंद नाक है वो भी खुल जाता है। और मुझे चाहिए ग्लिसरीन हमारे जो नोज़ में ज़ख्म होता है उसको ट्रीट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। ग्लिसरीन हम एज इट इज़ भी लगाते हैं नोज़ में, लेकिन एज इट इज़ लगाने से बहुत ज़्यादा हमें इचिंग होती है और बच्चे वगैरह तो फिर इसको यूज़ नहीं करते, इसलिए हम इसकी रेमेडी बनाएंगे। और मुझे चाहिए वेपोरब विक्स चाहिए मुझे। फ्रेंड्स, वेपोरब विक्स को दो तरीके से यूज़ किया जाता है। एक तो इसकी भाप ली जाती है इसको पानी में डालकर, और दूसरा तरीका हम इसको एज इट इज़ भी यूज़ कर सकते हैं। आज मैं इसको यूज़ कर रही हूँ रेमेडी बनाने के लिए। फ्रेंड्स, मैं दोनों विक्स यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये मेरे पास हर्बल है और हर्बल जो है ये ज़्यादा बेनिफिशियल होती है हमारी नोज़ के इन्फेक्शन के लिए। कोई भी हर्बल चीज़ हो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ग्लिसरीन। फ्रेंड्स, ग्लिसरीन अगर आपको इचिंग का इतना प्रॉब्लम नहीं है, आप बर्दाश्त कर सकते हैं, तो आप इस तरह की लेके थोड़ी सी स्टिक में ग्लिसरीन लगाएं और ग्लिसरीन लगाकर आप अपनी दोनों नोस्ट्रिल्स में डाल लें। तो आपको थोड़ी देर डाले रखें, थोड़ी देर बाद आपको छींकें आना शुरू हो जाएंगी और छींकों से ये खुद ब खुद निकल जाएंगी, क्योंकि इसके लगाने से जो आपका ज़ख्म का निशान है वो बहुत अच्छे से ट्रीट होगा। आपको इचिंग ज़रूर होगी लेकिन आपको फ़ौरन से आराम भी आ जाएगा, वरना आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने इतनी ही क्वांटिटी में ग्लिसरीन को ऐड कर दिया है। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो जी फ्रेंड्स, ये हमारी मेडिसिन नोज़ इन्फेक्शन की जो मेडिसिन है ये रेडी है। फ्रेंड्स, आपने जब भी आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हो या आपको बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो और आपका ज़ुकाम ठीक ही ना हो रहा हो और आपको आए दिन ज़ुकाम हो जाता हो या फिर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही हो, तो आपने क्या करना है, आपने इस मिक्सचर को बना के रख लेना है, ये ख़राब नहीं होगा। आपने इतनी मिकदार में अपने दोनों नोस्ट्रिल्स में इसको लगाना है। सुबह भी लगाना है और शाम को भी लगाना है। आपने 2 टाइम ये अमल करना है, इसको लगाकर आपने छोड़ देना है। फ्रेंड्स, थोड़ी सी इचिंग होगी लेकिन आप बर्दाश्त कीजिएगा, लेकिन फ़ौरन से आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा। आपका जो ज़ख्म का निशान है वो इंशाल्लाह एक दिन के इस्तेमाल से ही ठीक हो जाएगा और आपकी बंद नाक फ़ौरन से खुल जाएगी। अगर आपको छींकें आ रही हैं तो एक दफ़ा इसके लगाने से अगर आपको ग्लिसरीन की वजह से इचिंग हुई, लेकिन मैंने ग्लिसरीन कम मिकदार में डाला है, अगर फिर भी आपको उससे इचिंग हुई तो आपको छींकें आना शुरू हो जाएंगी, तो आप छींकें लीजिएगा क्योंकि छींकें आना भी एक नेमत है। आपको जब बहुत ज़्यादा छींकें आ जाएंगी तो उसके बाद आपकी जो तबीयत है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आपका फ्लू भी ठीक होगा। फ्रेंड्स, इंशाल्लाह आपको एक ही दिन में बहुत ही वाज़ा फ़र्क मिलेगा। आपका ज़ख्म भी ठीक होगा और आपका फ्लू भी ठीक होगा, बंद नाक बिल्कुल खुल जाएगी और आपको आइंदा के लिए ज़ुकाम से भी निजात मिलेगी। फ्रेंड्स, अगर आपने अपने नोज़ के इन्फेक्शन का मुकम्मल ट्रीटमेंट करना है तो आप इसको 3 दिन मुसलसल यूज़ कीजिएगा ताकि जो आपका जो ज़ख्म है
वो फ़ौरन से ठीक हो जाए। लेकिन आप छोटे बच्चों के इसको यूज़ ना कीजिएगा, उसको सिर्फ आप हर्बल बाम ही उनके आप यूज़ कर सकते हैं। और विक्स अगर उनको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं या खांसी हो रही है और उनका जो चेस्ट इन्फेक्शन है वो बढ़ गया है, तो आप विक्स को उसकी चेस्ट पर लगाएं और गले पर लगाएं, तो इंशाल्लाह बच्चों को वैसे ही आराम आ जाएगा। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये रेमेडी ज़रूर पसंद आएगी, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छी सी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।